हेलो एस्पायरेंट्स, वेलकम टू माई चैनल नॉलेज बिल्डर। अज आप गल करेंगे कि पीटी प्लस भी जो एग्जाम होया उसका पैराग्राफ लैवल या उससे रिलेटेड कुछ होर इन्फॉर्मेशन बारे। सो इस वीडियो में एंड तक देखो जिन्हों का एग्जाम अजे है। लेट अस स्टार्ट। सो सब तो पहला पैराग्राफ जोड़ा अपने को टाइपिंग टेस्ट होया बिल्कुल सेम एज डैमो सी, और जो पैराग्राफ है उसमें आप टाइम अगर अपना खत्म नहीं होया तो उस तो पहला सबमिट नहीं कर सकते, और सबमिट एंड तो ही होएगा। इसलिए तुम अगर पहला कंप्लीट कर देंगे हो तो अपने एरर्स रिमूव कर सकते हो। उस तो बाद कीबोर्ड का क्वेश्चन आता है। स्टूडेंट पूछते हैं कि कीबोर्ड किस तरह किहड़े ब्रांड के सी, तो इस ब्रांड के सी। और पहले पंजाबी टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट होएगा एंड दैन इंग्लिश। उस तो बाद पैराग्राफ लैवल इज़ क्वाइट ईजी। पैराग्राफ का लैवल ईजी सी, कॉमन सिंपल सी, क्वेश्चन मार्क, कॉलन एंड कोमा एक कॉमन सिंबल सी। उस तो इलावा एक दो गुरमुखी के लैटर भी सी, बट ज़्यादा औखा नहीं सी। सो ए सी एनालिसिस। पैराग्राफ बहुत सिंपल सी। सो गाइस डू योर बेस्ट, तुम क्रैक कर सकते हो ईजीली, बट डोंट बी नर्वस ना हो। एंड ट्राई स्टार्ट स्लोली एंड दैन तुम अपनी स्पीड जी इनक्रीज़ कर सकते हो अपने लैवल पर। सो बेस्ट ऑफ लक, थैंक यू। सबसक्राइब, लाइक एंड शेयर माई चैनल इफ यू आर न्यू टू माई चैनल। हैव अ नाइस डे।